हाँ, तो भाई चलिए बता रहे हैं कि जेड अचीवर ऐप क्या है। देखिए मान लीजिए जेड अचीवर ऐप को खोलेंगे तो यहाँ पे खोलने के बाद देखिए इसमें जेड अचीवर है। तो जेड अचीवर ओपन करने के बाद देखिए आप चाहते हैं कि आप मान लीजिए कि ऐसा गाना बजाना चाहते हैं, जैसे फनी फनी सॉन्ग डाउनलोड करना चाहते हैं। जैसे ये मान लीजिए मैं ओपन अभी करके दिखा दे रहा हूँ फनी सॉन्ग, ठीक है। मान लीजिए कि आप फनी सॉन्ग यहाँ से डाउनलोड करना चाहते हैं, तो ये फनी सॉन्ग कैसे डाउनलोड करेंगे इसके बारे में फुल डिटेल में बता रहा हूँ। देखिए ऐसे वाला, ठीक है, ऐसे फनी सॉन्ग। और जैसे ये वाला फनी सॉन्ग, इसको अगर आप ओपन करना चाहते, देखिए इसको मैं आपको दिखा रहा हूँ। अगर ऐसे देखिए ऐसे फनी फनी कार्टून सॉन्ग यहाँ पे डाउनलोड करना चाहते हैं तो जेड अचीवर को ये ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। ये आपका फाइल जैसा भी बन जा रहा है, यहाँ पे फाइल भी है, ये भी है, ठीक है। तो इसको मैं कैसे डाउनलोड करना है, इसके लिए मैं आपको वीडियो बनाकर दिखा दूँगा। मेरे लिंक पे जाइए और मेरे यूट्यूब वीडियो पे जाकर देखिए, मैं इसके लिए जेड अचीवर ऐप को मैं डाउनलोड करके दिखा दिया हूँ, ठीक है। मैं जेड अचीवर कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे फनी सॉन्ग डाउनलोड करते हैं, इसके बारे में फुल डिटेल बताया हूँ। तो आप जाकर मेरे यूट्यूब चैनल पर विजिट करिए और वहाँ पे देखिए आप मेरे वीडियो को जरूर लाइक करिए। चलिए मिलते हैं